Good morning, children. How are you? Today we are going to start our EVS class. Okay. Do you remember about body parts? Our first lesson is body parts. We will learn about our body parts today. Already in UKG class, you learn about body parts. Many body parts you know. But we learn now some more parts. Okay? These are some body parts: eye, ear, nose, mouth, hands, legs, teeth, tongue, limbs, head, etc. Only 10. Today you learn these 10 body parts. Do you remember the spelling? If you forget, okay, you can revise it and then learn. And in the lessons, we will start. Eye, how many eyes do you have? Aapko kitna aankh hote hai? Kitna aankh hote hai? You know, kitna aankh hai apna? Two eyes. I have two eyes. How many eyes do you have? Aise puchega to hum kya bolenge? I have two eyes. And how many ears do you have? I have two ears. How many nose do you have? I have one nose. How many mouth you have? I have one mouth. How many lips you have? I have two lips. How many hands do you have? I have two hands. How many legs do you have? I have two legs. How many head you have? I have one head. समझ में आया? हाँ, अपने पास कितना कितना parts होते हैं? ये अपने body में देखो कितना parts होते हैं? Which part of your body helps you jump? आपको jump करने के लिए अपना बॉडी का कौन सा भाग आपको हेल्प करते हैं? कौन सा भाग हेल्प करते हैं जंप करने के लिए? जब भी ना आता है, हाँ जंप करो सब। कैसे हम जंप करते हैं? With our legs. Legs help us to jump. And first of all, we will divide our body. Main three parts. How many main parts are there in our body? Three. They are head, trunk, and limbs. Which are head? This is our first part, main part. It is a main part. Eyes, nose, ears, mouth, chin. ये सारे parts head में आते हैं. This is the first part, head over the neck. And the second part is after the head to hands, to shoulders, and up to here, up to stomach. It is called the trunk. This part is called the trunk. And the third parts are limbs. Limbs means apna two hands and two legs. These are three main parts. Which are they? First one is head, and second one trunk, and then third one limbs. Head hota hai, trunk hota hai, aur limbs hota hai. Ye apna body mein main three parts hota hai. Samajh mein aaya? Ye kya hai? बार बार रिपीट करेंगे हेड ट्रंक एंड लिप्स और द फर्स्ट पार्ट इज हेड द हेड इज द टॉप मोस्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ आवर बॉडी
हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे ऊपर का भाग है हेड, सिर होता है। द टॉप ऑफ द हेड इज कवर्ड विद द हेयर। सिर के ऊपर क्या होता है? बाल होते हैं। सभी के सिर पे बाल होता है। हाँ। द फेस इज द मोस्ट यूनिक पार्ट ऑफ द बॉडी। फेस कितना फेस होता है अपना? वन। दैट इज यूनिक। ऐसा एक ही चीज है अपना बॉडी में, यह यूनिक पार्ट। ऐसा दूसरा फेस अपने पास नहीं है, दूसरा हेड अपने पास नहीं है, ये यूनिक। फेस इज द मोस्ट यूनिक पार्ट ऑफ अवर बॉडी। एंड आफ्टर दैट फोरहेड, आईब्रो एंड चीक, चिन, ऐसे सारे पार्ट्स होते हैं। आईज, नोज, ईयर्स, द माउथ, द माउथ कंसिस्ट ऑफ लिप्स, टीथ एंड अ टंग। बिलो द हेड इज द नेक। यहाँ तक हेड है, हेड के नीचे ये इसे को नेक बोलते हैं, अपना गर्दन। इट कनेक्ट्स द हेड टू द ट्रंक। अगर नी नहीं है तो ये जो नहीं है तो हमको ऐसे
चलना करना मुश्किल होता है। उसके नीचे एंगल, एंगल अपना फूट से जुड़ा हुआ है, वो जॉइंट फुट में हील अंदर फाइव फोर्स फुट के सबसे पीछे का से को हील बोलते हैं, पीटी बोलते हैं, और फुट में फाइव चौथा चौथा फोर्स। पैर के द्वारा हम अपना शरीर सीधे खड़ा करने के लिए हमको होता है। This posture enables us to balance the weight. ये पैर में हमारा पूरे शरीर को वेट ये पैर में आ जाता है। पैर से हम अपना बॉडी को सीधे करते हैं, नहीं तो हम सीधे खड़े होने सीखता। ये पैर से हम क्या क्या करते हैं, रनिंग करते हैं, जंपिंग करते हैं, वॉकिंग, डांस, ये सब कुछ पैर से। अभी समझ में आया? थ्री मेन पार्ट्स ऑफ आवर बॉडी, हेड, ट्रंक एंड लिम्स, एक एक के बारे में मैंने बोल दिया। ये सारे हम नोटबुक में लिखेंगे और लड़ेंगे। ओके, नेक्स्ट है अपना सेंस ऑर्गन्स। लास्ट ईयर आल्सो वी लर्न अबाउट द सेंस ऑर्गन्स। हाउ मेनी सेंस ऑर्गन्स वी हैव? There are five sense organs in the body. Sense organ means हम जो चीजों को पहचान करते हैं, कैसे कलर के द्वारा, वो उसका स्मेल के द्वारा, नहीं तो वो पकड़ने से, ऐसे हम वो चीजों को समझते हैं, ये है सेंस organ। ऐसे फाइव पार्ट्स हमारे बॉडी में। सबसे पहले आइस से हम क्या करते हैं, देखते हैं सारे चीजों को, इसका कलर क्या है, इसका शेप क्या है, ये क्या चीज में आ जाते हैं, ये सारे हम समझते हैं आंखों से। नेक्स्ट है ईयर। ईयर से हम क्या करते हैं, ईयर से हम आवाज को सुनते हैं, आवाज अलग अलग आवाज हमको पहचान करते हैं। म्यूजिक हम सुनते हैं, बात करने का सुनते हैं, और जानवर का आवाज सुनते हैं, चिड़िया का आवाज सुनते हैं, ये सारे चीजें हम कान से करते हैं। ये आवाज को हम पहचान करते हैं अपना ईयर्स। नेक्स्ट नोज। नोज से हम क्या करते हैं, नोज से चीजों का स्मेल, अच्छा स्मेल भी आ जाते हैं, गंदा स्मेल भी आ जाते हैं, लेकिन ये दोनों नोज के द्वारा हमको मिलते हैं। ये भी सेंस ऑर्गन, चीजों को हम पहचान करते हैं। नेक्स्ट टंग। टंग टंग से क्या करते हैं, जो फूड होता है हम खाते हैं उसका टेस्ट हम टंग के द्वारा मिलते हैं। ये मीठा होता है, कड़वा होता है, खट्टा होता है, ऐसे कई टेस्ट हम पहचान करते हैं टंग से। और नेक्स्ट सेंस ऑर्गन इज स्किन। स्किन से हम कैसे समझते हैं चीजों को, गर्म चीज में हम पकड़ेगा तो हम अचानक गर्म चीज में पकड़ेगा तो हाथ जल्दी पीछे करते हैं। इसका मतलब क्या है, हाथ में हमको गर्म महसूस इसलिए, और ठंडा चीज भी हम ऐसे महसूस करते हैं उन पकड़ने से। और अगर पंखा चलाएगा तो हमको हवा महसूस होता है, तो ये हमारा शरीर में स्किन होता है, ये स्किन में आ जाते हैं तब हमको समझते हैं। और हमारा पूरा शरीर में स्किन है, हाथ में, पैर में, फेस में, सारे शरीर में स्किन होती है। ये पूरा शरीर इसलिए सिंगा काम करते हैं महसूस होने का। हमारा पैर में कुछ काटा कुछ तो समझते हैं, देखा तो नहीं, चलते चलते जाते हैं पैर में काटा घुस गया, हम बहुत दर्द आ जाते हैं, कैसे समझते हैं, वो पैर में भी स्किन, पैर के अंदर भी स्किन है।
स्किन के द्वारा हम ये दर्द को महसूस करते हैं। ये स्किन अपना शरीर में पूरा ढका हुआ है, स्किन से ढका हुआ है। ये है अपना शरीर का सबसे बड़ा सेंसर, बाकी सारे छोटा छोटा है, लेकिन पूरा शरीर में ये सबसे बड़ा सेंसर है स्किन। नेक्स्ट ग्रोइंग, एक बच्चा जन्म से लेकर बड़े होने तक ये कितना स्टेज में चलते, जब जन्म होता है तब हम इतना बड़ा नहीं होता, हम सब छोटा हो जाते, बिल्कुल छोटा हो जाता है, 2 किलोग्राम 2.5 किलोग्राम ऐसे इतना वेट में होता है जो नया बच्चा जन्म होता है। वो बच्चे उसको बोलते हैं जो जन्म होते हैं उस समय का, ये 1 साल तक बेबी है, 1 साल के बाद क्या करेंगे वो थोड़ा उड़ने में चलने लग जाते हैं और पढ़ से चलने लग जाते हैं, तब उसको बोलते हैं दौड़। दूसरा अपना लाइफ का दूसरा समय दौड़, वो 2-3 साल तक गिरेंगे, इसके बाद और हाइट बढ़ जाते हैं और दौड़ना शुरू करते हैं, भागना शुरू करते हैं, बोलना शुरू करते हैं। ये समय को हम चाइल्ड, पहले क्या था बेबी, इसके बाद टॉडलर, इसके बाद चाइल्ड। चाइल्ड कितना साल तक, 12 इयर्स तक ये चाइल्ड के बच्चे का रूम में हमारा स्टेज चलता है। इसके बाद 12 के बाद 13 से लेकर 19 का एज का बच्चों को से बोलते हैं टीन एज, क्योंकि ये 13 का स्पेलिंग याद है TWN आते हैं, 14 में भी TWN है, 15 में भी TWN, हाँ ये 19 तक TWN, ये एज को हम बोलते हैं टीन एज, टीन एज। तो 19 इयर्स के बाद बच्चे अडल्ट बनते हैं, पूरा अपना विकास, शरीर का विकास पूरा होते हैं, ऐसा स्टेज को अडल्ट बोलते हैं। यू और अडल्ट कितना समय तक रह जाते हैं, यूथ, यूथ का अपना एज 35 तक रह जाता है, लेकिन 35 के बाद हम बूढ़ा नहीं बनते, लेकिन ऐसे बोल। और हम बड़े होकर हैं 60 इयर्स 70 इयर्स ऐसे उम्र में जाते हैं, अब ओल्ड हैं, जैसे अम्मा बाबा दादा दादी हैं, ऐसे लोग हैं, वो कैसे थोड़ा बूढ़ा हुआ, कुछ पैर में प्रॉब्लम है, चलने को दिक्कत है, ऐसे डंडा पकड़ के चलते हैं, ऐसे भी चलते हैं, देखते हैं अपना घर पे, हाँ ऐसे भी है, मेरे चारों तरफ भी ऐसे लोग हैं, ये लोग उनको हम ओल्ड बोलते हैं, ये ओल्ड स्टेज है अपना। उसके बाद ओल्ड होने के बाद और कई कारण से हमारा जिंदगी खत्म हो जाते हैं, कुछ बीमार हो जाते हैं, ऐसे कुछ कुछ कारण से मर जाते हैं। इतना अपना लाइफ का स्टेज होता है, क्या क्या है, पहले हम एक बेबी बन जाते हैं, छोटा सा शिशु, इसके बाद टॉडलर, इसके बाद चाइल्ड, इसके बाद टीनेजर, इसके बाद अडल्ट, लास्ट में ओल्ड। ये है 1, 2, 3, 4, 5, 6 स्टेज अपना लाइफ में, इस ये है अपना लाइफ का अलग अलग स्टेज। हमारा हम बढ़ते रहते हैं, जो जब बच्चा जन्म होने के बाद एक एक साल बढ़ते रहते हैं, सबका बर्थडे भी मनाते हैं क्या, हाँ हम बहुत धूमधाम से बर्थडे मनाते हैं, ये बर्थडे इसी साल एक बर्थडे आ गया, फिर 1 साल के बाद दूसरा बर्थडे आ जाता है, 1 साल ये 2 बर्थडे के बीच में हम कितना बड़े होता है,
एक साल का बड़े हो जाते हैं। एक बर्थडे आ गया, इसका मतलब हम एक साल बड़ा हो गया। उसी तरह हम छोटा होते हैं, फिर हम स्कूल में आने लग जाते हैं, फिर क्लास में आ जाते हैं, फिर LKG में आते हैं, UKG में आते हैं, एक एक क्लास बढ़ते बढ़ते हम थोड़ा जगह तक पहुँच जाते हैं। फिर इसके बाद पूरा पढ़ाई करके हम नौकरी में जाते हैं, काम करते हैं, ऐसे अपना जिंदगी बिताते हैं। पापा मम्मी भी जॉब में जाते हैं, देखा है, उसी तरह हम भी बड़े होकर जॉब में जाएंगे, अच्छे से पढ़ाई करना, अच्छा जॉब लेना और अच्छा सब कुछ अपना फैसिलिटी चाहिए हमको, इसलिए अभी से हमारा मेहनत अच्छा होना चाहिए, सब अच्छे से पढ़ाई। ये लेसन पहला लेसन शुरू से लेकर रोज रीडिंग करना है। मैं इसका पूरा एक्सरसाइज भी, हार्ड वर्ड्स भी, लिंक ब्लांक्स और डूअर फोर्स सारे तैयार करके रखा है। ये अपना कॉपी में लिखना और इसका होमवर्क भी लिखना, तब फिर ये रीडिंग करके याद करना रोज। वो हार्ड वर्ड्स भी मैंने डाल रखा है डेली 10-10 याद करो, एक साथ नहीं होता, डेली 10-10 याद करो। इसके बाद एक दिन फिर ब्रांच करो, एक दिन वर्ड फोर्स करो, एक दिन क्वेश्चन आंसर करो, ऐसे करके करके पूरा रिवाइज करो। इतना पूरा याद होने के टाइम तक ये लेसन को रोज रीडिंग करते रहो, तब अपना ये लेसन पूरा कंप्लीट हो जाएगा, बहुत अच्छा लगेगा। ओके, थैंक यू।